Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. My name is Asif Munir and I will be teaching you database systems CSC 271. It's about me. My name is Asif Munir. I am assistant professor at Department of Computer Science, COMSATS Institute of Information Technology, Islamabad. My email address is asifmunir@comsats.edu.pk. You can contact me through my email. The required textbook for this course is Database Systems, a Practical Approach to Design, Implementation, and Management. And the author of the book is Thomas M. Connolly and C. E. Beck. So we will be using fourth edition of this book. We will be referring several books, and these are the reference books: Modern Database Management by Jeffrey A. Hoffer, 7th edition; Database Processing, Fundamentals, Design, and Implementation, 10th edition by Kroenke; and the final reference book is An Introduction to Database Systems, 8th edition by C.J. Date. So we will be talking about the course objectives, what we will be learning in this course and what are the objectives of this course. It's a very critical course in computer science. So we will be talking about basically the database, what is a database, database management systems, how basically we interact with the database management system, how we design database applications or projects. We will be talking about different type of models, data models that are relational, network models, hierarchical model, and other models. We will be talking about analysis and design of database application or information systems. We will be working with SQL, structured query language that is used to interact with the database. Definitely we will implement the database using SQL, using the DDL portion of SQL. And finally, for the lab work, we will be working with Microsoft SQL Server 2008 environment. So there will be a lot to learn both theoretically and practically in this course, and I hope after the completion of this course you will be able to achieve all the course objectives that we have mentioned here. So let's start with the course contents. What will be the contents of this course? So if you go through the index of the book, there are a number of chapters in that book. So I have listed down the chapters. So we will be basically going through the chapter 1, Introduction to Database Concepts, Database Environment, which components are basically in the database environment. Then we will be talking about relational model, what is a relational model, and we will be basically focusing on this relational model in this course. If we talk about the data models, then the relational model will be the major focus of this course. Then we will be talking about relational algebra, as relational algebra lays the foundation of SQL and this whole course. SQL data manipulation language and SQL data definition language. Then we will be going through the database planning, design, and
administration. So this chapter is also very important, because designing or developing a database project is very crucial, and this chapter will introduce you how to basically design or develop a database project. Fact finding techniques, how basically we start with the planning of a database project, and what kind of techniques are used to basically come up with the information that is required for that particular project. Entity relationship modeling, that is again a very crucial topic in this course. Entity relationship models are basically used to represent the database projects in a diagrammatic form. We will be going through enhanced ER modeling. Normalization, again a very critical topic in this particular course. Advanced normalization, conceptual, logical, and physical database design. Transaction management and security. These will be the contents of our course in this particular subject. Marks distribution. We have 25% for quizzes and assignments. We'll be considering that how much weightage will be given to the quizzes and how much weightage will be given to the assignments, and there will be different type of assignments. Some will be class assignments, some assignments will be for the lab, so we will decide, but as a whole these 25% will be reserved for quizzes and assignments. So there will be a sessional that will basically comprise of 10% marks, sessional 2 15%, final 50%. Let's start with the chapter 1, introduction to databases. So we start with the examples of database applications. अगर हम देखें तो अपनी ज़िंदगी में हम बहुत सारे वक्त में हम डेटाबेस एप्लीकेशन या को यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन हम उससे आगाह नहीं होते कि हम किस तरह डेटाबेस एप्लीकेशंस को यूज़ कर रहे हैं. मिसाल के तौर पे, अगर आप सुपरमार्केट में जाते हैं एंड यू वांट टू परचेज सम आइटम्स एंड यू गो टू अ सुपरमार्केट, देन when you after purchasing your items, when you reach at the till or point of sale terminal, then the assistant present there, he basically uses a barcode reader to basically get the product code from that item. Aur uske baad phir kya hota hai ki wo जो बार कोड है दैट इज़ एसोसिएटेड और लिंक्ड विद बेसिकली एन एप्लीकेशन थ्रू एन एप्लीकेशन टू अ डेटाबेस, और उस डेटाबेस से वो उसकी डिटेल्स, चाहे वो उसका नाम है या उसकी प्राइस है, वो सारा कुछ लेके आता है. अब जब भी आप कोई चीज़ ख़रीदते हैं तो क्या होगा कि अब आपका बेसिकली वो जो प्राइस उसने दे दी कि ये इस प्रोडक्ट की प्राइस है, और अगर आपने दो प्रोडक्ट्स खरीदी तो वो क्या कर सकता है कि वो उसकी इन्वेंट्री में से, स्टॉक में से वो दो प्रोडक्ट्स माइनस कर देगा, ताकि इस चीज़ का भी ट्रैक रखा जाए कि ये कितनी प्रोडक्ट्स हमारी सेल हो चुकी हैं. इसी तरह अगर आपने क्रेडिट कार्ड के थ्रू कभी शॉपिंग की हो, तो जब भी आप कोई चीज़ परचेज़ करते हैं और उसके बाद आप अपना क्रेडिट कार्ड जो भी दुकानदार है उसके हवाले करते हैं, तो वो दो चीज़ों के थ्रू जो है वो आपकी वेरिफिकेशन कर सकता है, या मे बी वो टेलीफोन के थ्रू पूछ सकता है कि ये क्रेडिट कार्ड सही है, इसमें वैलिड है, कोई इसमें मसला तो नहीं है, कुछ चोरी का तो नहीं है, या उसके अंदर
इतनी क्रेडिट लिमिट है भी कि ये चीज़ें परचेज कर सकता है या नहीं कर सकता, या उसकी जो क्रेडिट लिमिट है वो कहीं इससे ज़्यादा तो कम तो नहीं है। तो अब जब भी आप कोई चीज़ ख़रीदेंगे और क्रेडिट कार्ड देंगे, तो दूसरा जो तरीका इस्तेमाल हो सकता है वो ये है कि वो कार्ड रीडर एक इस्तेमाल करे और उस कार्ड रीडर के थ्रू जो है वो बेसिकली आपके कार्ड की वेरिफिकेशन करे। वो कार्ड रीडर उस बेसिकली एक एप्लीकेशन के थ्रू वो एक डेटाबेस के साथ जो है वो कनेक्टेड होगा या लिंक्ड होगा, और उस डेटाबेस में उस कार्ड से मुतालिक तमाम इंफॉर्मेशन कि इसका क्रेडिट कार्ड नंबर क्या है, ये किस बंदे के नाम पे है, इसमें इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू कितनी परचेजेज ऑलरेडी की जा चुकी हैं इस पर्टिकुलर मंथ के लिए, और इसके अलावा कहीं जो अभी आपने जो चीज़ें ख़रीदी हैं वो उनका सम प्लस जो ऑलरेडी इस महीने में आप चीज़ें ख़रीद चुके हैं वो कहीं वो बढ़ तो नहीं जाता। ठीक है, अगर वो बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपको इजाज़त नहीं होगी कि आप अपनी क्रेडिट लिमिट से ज़्यादा चीज़ें नहीं ख़रीद सकते। इसी तरह इस सारे प्रोसेस को करने से पहले ये भी पॉसिबल है कि वो आपके क्रेडिट कार्ड को इस तरह भी वेरीफाई करे कि कहीं ये क्रेडिट कार्ड वो जो चोरी शुदा क्रेडिट कार्ड हैं उसकी लिस्ट में तो नहीं है, या किसी का लॉस्ट की लिस्ट है तो उसमें तो नहीं है, ताकि वो इस चीज़ को इंश्योर किया जा सके कि ये क्रेडिट कार्ड वाकई आपका है और आप इसके ज़रिए शॉपिंग कर सकते हैं। इसी तरह बुकिंग अ हॉलीडे एट द ट्रेवल एजेंट्स में भी, अगर आप छुट्टियां गुजारना चाहते हैं और आप जो है किसी ट्रैवल एजेंट के पास जाते हैं और आप कहते हैं कि मुझे कुछ कोई फ़्लाइट दे दो और इस पर्टिकुलर जगह पे मेरा हॉलीडे मैं जो है वो करना चाहता हूँ, तो आपका वो जो ट्रैवल एजेंट होगा वो बहुत सारी डेटाबेसेस को सर्च करेगा और आपके लिए किसी एक पर्टिकुलर जगह पे कोई बुकिंग करेगा और इसी तरह फ़्लाइट भी बुक करेगा। लेकिन अगर दो मुख्तलिफ एजेंट्स एक ही वक्त के ऊपर अगर वो जो है वो अगर वो टिकट बुक करने की कोशिश करते हैं और एक ही सीट मौजूद है, देर इज़ ओनली वन सीट अवेलेबल, देन व्हाट विल हैपन कि जी द सिस्टम शुड टेल कि जी उनमें से एक बंदे को सीट मिल सकती है, दो को सीट नहीं मिल सकती। तो अगेन देर इज़ अ डेटाबेस इन्वॉल्व। इसी तरह उसके अगर वो कुछ बिलिंग करना चाहता है या इन्वॉइसिंग करना चाहता है तो उसके लिए भी उसका एक डेटाबेस और उसकी एप्लीकेशन मौजूद होगी। आप में से लाइब्रेरी तो हर बंदा गया होगा और बुक्स इशू कराई होंगी, और अगर नहीं भी गए तो अब आपको जाना पड़ेगा क्योंकि इस कोर्स को पास करने के लिए आपको बहुत सारी बुक्स चाहिए होंगी और उनका मुताला करना पड़ेगा। तो लाइब्रेरी की अगर आप एग्ज़ाम्पल लें तो लाइब्रेरी में भी डेटाबेस इन्वॉल्व है। लाइब्रेरी के अंदर जितनी किताबें मौजूद हैं वो सारी जो है वो बेसिकली एक तरह का हमारा डेटाबेस है, और अगर हम जो लाइब्रेरियन के जो रिसेप्शन लाइब्रेरी के जो रिसेप्शन पे लोग मौजूद होते हैं और हम उनसे जाके इंफॉर्मेशन लेना चाहें कि जी ये वाली बुक मौजूद है, तो मे बी उनके पास एक कंप्यूटराइज्ड एक एप्लीकेशन हो जिसके थ्रू हम ऑथर के बेस के ऊपर या टाइटल के बेस के ऊपर या किसी एडिशन के बेस के ऊपर हम वो बुक सर्च कर सकते हैं कि आया कि वो लाइब्रेरी में मौजूद है या नहीं। इसी तरह अगर कोई बुक इशू की जाती है तो उसका सारा जो है वो हिसाब वो अपने पास रखेंगे। कोई बुक जब इशू हो रही है तो किस बंदे को इशू हो रही है वो स्टूडेंट का अपने पास रखेंगे हिसाब, उसकी डिटेल्स अपने पास रखेंगे। इसी तरह उस किस डेट को इशू हो रही है, कब उसने रिटर्न करनी है, और इसके अलावा उस का अगर वो उसी टाइम पे जो उसकी ड्यू डेट है उस पे वापस नहीं करता तो फिर उसको कितना फ़ाइन होना है, एंड सो ऑन। और ये सारी चीज़ें भी जो है हमारी एक डेटाबेस एप्लीकेशन के तौर पे ली जा सकती हैं। इसी तरह अगर कोई ज़्यादा हाईली इक्विप्ड लाइब्रेरी है तो उधर मे बी वो दे विल बी अगेन यूजिंग दैट बारकोड रीडर टू बेसिकली डिटेक्ट के जी कौन सी बुक वापस आई है और कौन सी आप इशू कर रहे हैं, एंड सो ऑन, और गेटिंग ऑल द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द डेटाबेस। इसके अलावा
अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो जब भी आपको इंश्योरेंस लेना चाहते हैं, चाहे वो मेडिकल इंश्योरेंस है, कार की इंश्योरेंस है, बिल्डिंग की इंश्योरेंस है, यू गो टू अ ब्रोकर एंड यू आस्क हिम टू बेसिकली गेट इंश्योरेंस फॉर यू. तो व्हाट द ब्रोकर डज बेसिकली, वो क्या करता है कि वो आपकी इंश्योरेंस मुख्तलिफ डेटाबेसिस से, जो मुख्तलिफ कंपनीज हैं वो उनके ऊपर जाएगा और आपकी सारी इंफॉर्मेशन जो है वो उसके अंदर एंटर करेगा और जो फिर उसमें से बेस्ट सूटेबल आपके लिए इंश्योरेंस होगी वो आपको वो बता देगा कि ये आपके लिए सबसे बेहतरीन है. और उसमें बहुत सारा डाटा आपसे वो ले रहा होगा, मसलन आपका आपकी पर्सनल डिटेल्स, उसके बाद आपकी एज, आपकी ड्रिंकिंग हैबिट्स, आप स्मोकिंग करते हैं या नहीं, आपके इसके अलावा इसी तरह की बहुत सारी चीज़ें, ताकि आपको अकॉर्डिंगली जो है वो सबसे जो बेहतर आपकी इंश्योरेंस है वो आपको मिल सके. इसके अलावा जो एक और एग्जांपल मैं कोट करना चाहूँगा वो है रेंटिंग अ वीडियो, कि आप कभी भी किसी वीडियो शॉप पे जाएँ तो वहाँ पे बहुत सारे उनके पास वीडियोस मूवीज़ होती हैं बेसिकली, और एक टाइटल के अगेंस्ट उनके पास हो सकता है बहुत सारी कॉपीज़ पड़ी हों, वो उस चीज़ की इंफॉर्मेशन मेंटेन रख रहे होंगे. इसके बाद वो अपने तमाम जो रेंटर्स हैं जो उनसे मूवीज़ लेके जाते हैं, और कुछ रेंटर्स आपके जो है वो ऐसे भी हो सकते हैं जो परमानेंट मेंबर्स हैं, और कुछ ऐसे हैं जिन्होंने मेंबरशिप नहीं ली हुई, तो हो सकता है उनके लिए मुख्तलिफ किस्म के रूल्स उनके लिए एग्जिस्ट करते हों. लेकिन डेफिनेटली इसमें भी वो सारा प्रोसेस इन्वॉल्व है कि आपका तमाम मूवीज़ की डिटेल उसमें मौजूद है, आपके जो बंदे रेंट पे लेके जा रहे हैं वो उसकी डिटेल्स मौजूद है, कितनी मूवीज़ लेके जा रहे हैं एंड सो ऑन, ये सारी चीज़ें भी जो है ये एक डेटाबेस एप्लीकेशन के बारे में जो है हमें बताती हैं. इसी तरह अगर आप इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं तो आप बहुत सारी आजकल ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट्स हैं, जैसे amazon.com है या आप कोई और ebay.com है, तो इन वेबसाइट्स के थ्रू आप शॉपिंग कर सकते हैं. और इसमें भी डेफिनेटली जो इसके पीछे जो है वो डेटाबेस एप्लीकेशंस ही जो है वो एक डेटाबेस के साथ कनेक्टेड होती हैं ये वाली वेबसाइट्स. जैसे आप कोई बुक ख़रीदना चाहते हैं amazon.com से, और आपने वो बुक अपने कार्ट में रखी, और उसके बाद आपने जो वो सारी बुक की डिटेल है वो डेफिनेटली किसी एक उनकी डेटाबेस में मौजूद होगी, और वो उसकी प्राइस, उसका एडिशन कौन सा है, और उस स्टॉक में मौजूद भी है या नहीं, ये सारी चीज़ें उस डेटाबेस से आ रही होंगी. इसी तरह जब आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करेंगे उसमें, तो फिर वही सारा प्रोसेस दोबारा आ जाता है कि कैसे क्रेडिट कार्ड की वेरिफिकेशन होती है, आया कि आपका क्रेडिट कार्ड सही भी है या नहीं, वैलिड भी है, उसमें क्रेडिट लिमिट आपने एक्सीड तो नहीं कर ली, कहीं स्टोलन में से तो नहीं है, और इस तरह ये सारी चीज़ें इस सूरत में भी होंगी. जो आखिरी एग्जांपल मैं आपको देना चाहूँगा, दैट इज़ अबाउट स्टडिंग एट द यूनिवर्सिटी, जो कि आप जिससे सबसे ज़्यादा फेमिलियर हो गए अगर आप ये डिग्री कोर्स कर रहे हैं, तो जब भी आप यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे होते हैं तो आप की पर्सनल डिटेल्स, जब आप एडमिशन लेने जाते हैं तो आपकी सारी जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो उस टाइम ली जाती हैं, आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा जाता है, और ये सारी इंफॉर्मेशन कहीं रखी जाती है. इसके बाद जब आपको एडमिशन दे दिया जाता है तो उसके बाद आप एक उस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट बन जाते हैं, और उस स्टूडेंट बनने के बाद फिर आपके हर सेमेस्टर वाइज जो है वो इंफॉर्मेशन उस कैप्चर की जाती है, जैसे आपने इस सेमेस्टर में कितने कोर्स लिए, आप किस डिपार्टमेंट में हैं, आप कौन से सेमेस्टर में हैं, और फिर उस कोर्स के अगेंस्ट रिजल्ट्स, इसी तरह आपकी फ़ी की इंफॉर्मेशन, आपकी अटेंडेंस एंड सो ऑन, ये सारी चीज़ें जो है ये भी एक बहुत कम्प्लेक्स किस्म का डाटाबेस एप्लीकेशन के बारे में बताती हैं. इसके अलावा भी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं जो कि आप अपनी ज़िंदगी में अगर देखें तो आप कहीं ना कहीं पे डेटाबेस को इस्तेमाल कर रहे होते हैं. इसके अलावा अक्सर मैं क्लास में जब मैं पढ़ाता हूँ स्टूडेंट्स को, तो मैं एक और एग्जांपल भी देता रहता हूँ, और मैं यहाँ भी इसको कोट करना चाहता हूँ कि ये तो हमारे, आप देखें कि मसलन अगर amazon.com या कोई और एक कम्प्लेक्स डेटाबेस एप्लीकेशन है, तो उसमें किस कदर कम्प्लेक्सिटी है डेटाबेस की. तो
अगर आप थोड़ा सा गौर करें और अगर आप जजमेंट डे के ऊपर यकीन रखते हैं तो आप देखें कि अल्लाह ताला जो इंसानों के बारे में कितनी कम्प्रिहेंसिव किस्म की इंफॉर्मेशन जो है, अगर हम उस जजमेंट डे पे बिलीव करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे हर लम्हे की, कि हर इंसान किस लम्हे में क्या कर रहा है, वो एक तरह से इंफॉर्मेशन जो है वो कैप्चर हो रही है। तो आप उसकी कम्प्लेक्सिटी के बारे में सोच सकते हैं कि वो कितनी कम्प्लेक्स किस्म की डेटाबेस होगी। लेकिन फाइनली आई वुड से कि डेटाबेस इज़ इन्वॉल्व्ड एवरीवेयर एंड यू कांट एग्जिस्ट विदाउट डेटाबेस। आजकल तो आप सोच भी नहीं सकते, जैसे हम कंप्यूटर्स के बारे में कहते हैं कि कंप्यूटर्स हैव बिकम नेसेसरी बेसिकली एलिमेंट ऑफ आवर डेली लाइफ, एग्जैक्टली इसी तरह हम डेटाबेस के साथ भी किसी ना किसी हवाले से इंटरेक्ट कर रहे होते हैं और इवन हमें पता भी नहीं होता इस चीज़ का। डेटाबेस के बारे में बात करने से पहले हमेशा हम कोशिश करेंगे कि जो थे उनके बारे में भी थोड़ी सी बात की जाए, ताकि हमें थोड़ा सा उनके बारे में वाज़े फ़र्क पता चल सके कि उन सिस्टम्स के अंदर क्या इश्यूज थे जिनकी वजह से ये डेटाबेस अप्रोच जो है वो आई। और इससे हमें थोड़ा सा डेटाबेस सिस्टम्स को समझने में ज़्यादा बेहतर मदद भी मिलेगी, हम ज़्यादा बेहतर तरीके से इसको समझ पाएंगे। तो अगर हम ट्रेडिशनल अगर कन्वेंशनल वो जो हमारा मैनुअल सिस्टम था, फाइलिंग सिस्टम था, उसकी बात करें तो उसमें क्या होता था कि हमारे पास बहुत सारे अगर डॉक्यूमेंट्स हैं, हम अपने घर की एग्जांपल से शुरू करते हैं। जैसे मेरे पास बहुत सारे अपने डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसे मेरी सारी डिग्रीज हैं, ट्रांसक्रिप्ट्स हैं, जितनी कॉन्फ्रेंसेज मैंने अटेंड की उनकी इंफॉर्मेशन है, इसके अलावा कोई और मेरे बैंक के डॉक्यूमेंट्स हैं, कोई और मेरी जायदाद है उसके डॉक्यूमेंट्स हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि मैं एक फ़ाइल के अंदर बड़े सलीके से उनको लगा के रखता हूँ, और अगर मैं ये चाहता हूँ कि मैं उनको जो है महफूज रखना चाहता हूँ, तो मैं उनको किसी ऐसी जगह रखूँगा, किसी लॉकर वगैरह में रखूँगा। अब इस किस्म के जो सिस्टम्स हैं उसमें क्या मसले थे कि आप डेटा इंसर्ट करना, आप नए डॉक्यूमेंट्स आते जाते हैं कोई मसला नहीं है, ठीक है, आप उसमें से डेटा निकालना चाहते हैं, कोई ख़ास एक डॉक्यूमेंट बाहर निकालना चाहते हैं, वो भी कोई मसला नहीं है कि आप एक जो है वो डॉक्यूमेंट को कैटेगराइज कर लेंगे। जैसे अगर आपको याद हो, हम जब गर्म स्कूल की छुट्टियों का काम हमें मिला करता था, गर्मियों की छुट्टियों का, तो हम अपने रजिस्टर में सारे सब्जेक्ट्स का रिटर्न काम किया करते थे, लेकिन हम क्या करते थे, हम इंडेक्सिंग कर देते थे, हम एक जो है वो पर्ची सी लगा देते थे कि ये हमारा साइंस का काम है, ये हमारा इस्लामियात का काम है, ये हमारा मैथ का काम है, एंड सो ऑन। तो एग्जैक्टली इसी तरह अगर हम एफिशिएंटली इस डाटा को स्टोर करना चाहते हैं फाइलिंग में, तो हम क्या कर सकते हैं, हम इंडेक्सेस बना सकते हैं कि हम एक सेपरेशन कर लें उसकी, कि ये मेरे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मेरे जो हैं बैंक के डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मेरे कोई और जायदाद के डॉक्यूमेंट्स हैं, एंड सो ऑन। ये सारी चीज़ें इस तरह मैं रख सकता हूँ। लेकिन इस किस्म के जो फाइलिंग सिस्टम है उसमें डाटा इंसर्शन और रिट्रीवल बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर हम कोई क्रॉस रेफरेंस इंफॉर्मेशन उसमें से निकालना चाहते हैं तो वो फिर बहुत उसमें मसला आता है। तो इसी चीज़ को फिर उन्होंने एफिशिएंट बनाने के लिए क्या किया कि उन्होंने कंप्यूटराइज्ड प्रोग्राम बनाए, ताकि हमारे जो वो प्रोग्राम्स हैं वो बेहतर तरीके से हमें वो वाली इंफॉर्मेशन दे सके। तो बेसिकली जो फाइल बेस्ड सिस्टम्स हैं वो यही कंप्यूटराइज्ड प्रोग्राम हैं, ताकि हम उस इंफॉर्मेशन को बेहतर तरीके के से जो है अपने पास स्टोर कर सकें और उसको इस्तेमाल कर सकें एक एफिशिएंट वे के अंदर। अब अगर आप इसको डिफाइन करना चाहें तो इट कुड बी डिफाइंड एज कलेक्शन ऑफ एप्लीकेशन प्रोग्राम्स दैट परफॉर्म सर्विसेज फॉर दी एंड यूजर्स एंड व्हाट काइंड ऑफ सर्विसेज मोस्टली बेसिकली दे विल बी प्रोवाइडिंग अस विद सम काइंड ऑफ रिपोर्ट्स, के जी हमें ये वाली रिपोर्ट जनरेट कर दो और ये वाली इंफॉर्मेशन इस रिपोर्ट में होनी चाहिए। लेकिन इनकी सबसे जो इनकी ख़ास बात थी
फाइल बेस्ड सिस्टम्स की कि ईच प्रोग्राम डिफाइंस एंड मैनेजेस इट्स ओन डाटा कि जी मसलन मुख्तलिफ आगे जाके मैं अगली स्लाइड्स में कुछ एग्जांपल्स आपके सामने रखूँगा, हम एक केस स्टडी लेके चलेंगे जो इस बुक में भी मौजूद है, तो फिर ये चीज़ें हम उस पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे तो फिर आपको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। लेकिन इसमें ये है कि आपका एक डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच हम यूज़ करते थे तो उसकी वजह से फिर हमारे जो है कुछ लिमिटेशंस थी, तो हम उसके बारे में भी अगली स्लाइड्स में बात करेंगे। अगर मैनुअल फाइलिंग सिस्टम की बात करें जिसका पहला मैंने पहले जिक्र किया कि जी अगर मैनुअल सिस्टम बड़ा अच्छा काम करता है, अगर आपकी जो है वो चीज़ों की तादाद या जो भी आप इंफॉर्मेशन अपने पास स्टोर कर रहे हैं वो एक लिमिटेड है, वो स्मॉल है, तो फिर तो कोई मसला नहीं है। और स्टोरेज और रिट्रीवल जैसे मैंने पहले भी कहा था कि वो करना इतना मुश्किल नहीं है उसके अंदर भी, मैनुअल फाइलिंग सिस्टम के अंदर भी उसमें इतना मसला नहीं है, लेकिन जब हमें इंफॉर्मेशन रिट्रीव करनी है और रिट्रीव भी क्रॉस रेफरेंस्ड इंफॉर्मेशन करनी है तो फिर फाइलिंग सिस्टम जो है वो उस तरह इफ़ेक्टिवली काम नहीं करता। तो ये चीज़ें मैं आगे जाके अगली स्लाइड्स में एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको डिस्कस करूँगा। अब जो जिस एग्ज़ाम्पल की मैं बात कर रहा हूँ कि हम इस बुक में अगर आप देखें तो हमें एक केस स्टडी दी गई है जिसका नाम है ड्रीम होम केस स्टडी। और ड्रीम होम जो है बेसिकली जैसा कि इसके नाम से जाहिर है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन है या एक कंपनी है जो बेसिकली घरों के रेंट वगैरह का या उनको सेल परचेज़ का काम बेसिकली करती है, लेकिन मोस्टली उनका बेसिकली रेंटल का ज़्यादा काम है। लेकिन अगर कोई अपना घर ख़रीदना या बेचना चाहता है तो उस सूरत में भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। तो इसमें हमारे पास दो डिपार्टमेंट्स हैं, एक सेल्स डिपार्टमेंट है दैट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर सेलिंग एंड रेंटिंग ऑफ प्रॉपर्टीज़, एंड देर इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट दैट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर हैंडलिंग लीज एग्रीमेंट्स, कि जिसने भी कोई रेंट पे लिया घर या कोई घर सेल किया या परचेज़ किया तो उसके लिए जितने भी जो वो एग्रीमेंट्स हैं वो उसमें उनको मदद करेंगे। अब अगर सेल्स डिपार्टमेंट की बात की जाए तो सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर हमारे पास तीन किस्म की फाइल्स हैं। अब अगर आप बुक में देखेंगे तो आपको बहुत सारे फॉर्म्स नज़र आएंगे, लेकिन हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं, हम फाइल बेस्ड सिस्टम्स के हवाले से बात कर रहे हैं, तो ये समझ लें कि ये वही सारी जो है मैनुअल फॉर्म्स हैं जिनको फिल करने के बाद ये इंफॉर्मेशन हमारे पास सारी आ जाएगी। तो अगर हम इनकी बात करें तो एक जो पहली फाइल है वो हमारी प्रॉपर्टी फॉर रेंट की फाइल है, और जैसा कि इसके नाम से जाहिर है इट बेसिकली कंटेन्स ऑल द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग अ प्रॉपर्टी फॉर रेंट के जी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसको आप रेंट पे देना चाहते हैं। तो इसमें अगर देखा जाए तो प्रॉपर्टी नंबर एक हम यूज़ करने के, हर एक जो प्रॉपर्टी है उसको एक दूसरी से डिस्टिंग्विश करने के लिए हमने उसको एक नंबर दे दिया, स्ट्रीट है, सिटी है, पोस्ट कोड है, मेरा ख्याल है इनमें तो कोई ऐसा मसला नहीं है। टाइप से मुराद ये है कि वो फ्लैट है या हाउस है या कोई इस किस्म की उसकी कैटेगरी है तो वो आप बता सकते हैं। रूम्स उसमें कितने हैं, उसका रेंट कितना है, और ओनर नंबर हम देखेंगे कि हमारे पास प्राइवेट ओनर का एक और जो फाइल है और उसके अंदर हमने उन सारे ओनर्स की तफसीलात रखी हुई हैं, तो ये ओनर नंबर वो वाला है। अब प्रॉपर्टी फॉर रेंट में ओनर नंबर का होना लॉजिकल है, क्यों? क्योंकि हर प्रॉपर्टी जो है वो किसी ना किसी की मलकियत है, तो इसलिए यहाँ पे हमने ओनर नंबर भी रखा हुआ है। इसी तरह हमारे पास जो क्लाइंट है, ठीक है, क्लाइंट का जो फाइल है उसके अंदर हम क्लाइंट, हर जो क्लाइंट हमारे पास आता है हमें कहता है जी मुझे एक प्रॉपर्टी चाहिए, तो उसको हम एक क्लाइंट नंबर दे देते हैं ताकि हमें इस चीज़ का रिकॉर्ड रहे कि ये क्लाइंट नंबर कौन सा है। उसका नेम की इंफॉर्मेशन हम सारी अपने पास रख लेते हैं ताकि हमें पता हो, टेलीफोन नंबर, प्रेफरेंस टाइप, प्रेफ टाइप बेसिकली कि जी वो क्लाइंट किस किस्म के घर में इंटरेस्टेड है, क्या आया कि वो फ्लैट में इंटरेस्टेड है या जो है हाउस में इंटरेस्टेड है, और
सबसे ज़रूरी चीज़ जो कि हमेशा हमारी ज़िंदगियों में हर ये बहुत इम्पॉर्टेंट होती है कि हमारी जो है वो हैसियत क्या है, मैक्सिमम रेंट वो कितना दे सकता है, कितने कीमत का जो है, कितने किराए का घर वो अफोर्ड कर सकता है। तो वो अपनी एक बता देता है कि जी मैक्सिमम मैं इतना रेंट दे सकता हूँ, तो मुझे उस हवाले से उसी हवाले से मुझे घर दिखाएं। लेकिन उसने प्रेफरेंस टाइप भी अपनी दी कि मैं फ्लैट्स में इंटरेस्टेड हूँ या मुझे हाउस चाहिए। ठीक है, इसके बाद आखिरी जो हमारी फाइल है वो है प्राइवेट ओनर की। प्राइवेट ओनर में उन तमाम लोगों की इंफॉर्मेशन है जिनकी प्रॉपर्टीज़ हैं और वो रेंट पे देना चाहते हैं। तो उसमें जैसे हमने पहले भी जिक्र किया कि ओनर नंबर है उसमें, ठीक है, ओनर का नेम है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम है, उसका एड्रेस है, उसका टेलीफोन नंबर है कि अगर हमें कोई उससे कॉरेस्पॉन्डेंस करनी है तो हमारे पास उसकी तमाम डिटेल्स हों। और यही ओनर नंबर आप देखें कि हमने प्रॉपर्टी फॉर रेंट में भी रखा है ताकि उस प्रॉपर्टी के साथ उसको जो है वो लिंक किया जा सके कि ये वाला जो है ये प्रॉपर्टी जो है ये इस ओनर की है। अब इसके इन टेबल्स को देखें तो इसमें बहुत सारे जो डाटा पड़ा हुआ है इन फाइल्स के अंदर वो ये इस किस्म का डाटा है कि एक प्रॉपर्टी फॉर रेंट है, उसका नंबर हमने वो PA14 दे दिया, उसका बाकी सारी डिटेल्स जैसे उसकी स्ट्रीट है, उसका सिटी है, उसकी उसकी टाइप क्या है, उसमें रूम्स की तादाद कितनी है, उसमें उसका रेंट कितना है और उसका ओनर नंबर कितना है। मसलन मैं एक अगर रिकॉर्ड की बात करूं तो एक PA14 एक प्रॉपर्टी नंबर है जिसका सिटी अबरडीन है और ये टाइप इसकी क्या है, ये हाउस है, इसमें 6 कमरे हैं और इसका जो रेंट है वो 650 है और जो इसका ओनर नंबर है वो CO46 है। तो अब इसी तरह जो दूसरा आप टेबल देख रहे हो जिसके अंदर ये सारा डाटा हमने रखा हुआ है, ये प्राइवेट ओनर का है और इसमें देखें कि CO46 का नाम क्या है, जो है, और उसका एड्रेस है हमारे पास और इसी तरह उसका टेलीफोन नंबर है ताकि हम उससे कोई कॉरेस्पॉन्डेंस करना चाहते हैं तो हम इसके थ्रू कर सकते हैं। इसी तरह हमारे पास ये क्लाइंट की जितने भी क्लाइंट्स हमारे पास आए हैं उसकी सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है। जैसे CR76 एक क्लाइंट है जिसका नाम जॉन के है और ही इज़ इंटरेस्टेड इन अ फ्लैट और वो मैक्सिमम रेंट जो अफोर्ड कर सकता है दैट इज़ 425। तो ये सारी डिटेल इसी तरह जितने क्लाइंट्स हमारे पास आते जाएंगे हम उनकी इन्फॉर्मेशन इसके फाइल के अंदर रखते जाएंगे। बेसिकली ये एक फॉर्म ही होगा जिसमें ये सारी फील्ड्स दी हुई होंगी और जो ही वो क्लाइंट आपके पास आता है आप उससे ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने को कहते हैं और इसको अपने पास स्टोर कर लेते हैं ताकि आप बाद में जब फिर उसके लिए कोई घर ढूंढना चाहते हैं तो इसी उसकी इंटरेस्ट के ऊपर कि वो क्या क्या उसकी जो है प्रेफरेंस है, कितना वो रेंट दे सकता है और बाकी उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है सारी, ताकि हम उसको जो है कॉन्टेक्ट कर सकें। अब कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट के हम बात करते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट में देखें तो कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट का काम क्या है कि जब घर का मामला घर एक किसी क्लाइंट को पसंद आ गया तो अब अगला काम क्या है कि लीगली वो उसको जो उसके डॉक्यूमेंट्स हैं वो प्रिपेयर कौन सा डिपार्टमेंट करता है, वो कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट करता है। तो कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट के अंदर अगर हम देखें तो पहले जो हमारी फाइल है वो है लीज़ की, ठीक है। तो लीज़ में जैसे वो एग्रीमेंट ही होता है बेसिकली, ठीक है, और उसमें एक लीज़ नंबर होगा, कोई भी एक यूनिक नंबर हमने उसको असाइन कर दिया। उसके बाद प्रॉपर्टी नंबर है कि ये किस प्रॉपर्टी के लिए लीज़ है, क्लाइंट नंबर उसमें आ जाता है कि किस क्लाइंट को ये हम घर रेंट पे दे रहे हैं। इसके बाद रेंट की डिटेल्स आ जाती हैं कि जी उसका रेंट कितना तय हुआ है। पेमेंट मेथड आ गया, पेमेंट मेथड आया कि वो कैश पे किया करेगा, चेक देगा या क्रेडिट कार्ड देगा वगैरह वगैरह। डिपॉजिट उसने कोई दिया, एडवांस दिया या नहीं दिया। पेड यस और नो के जी उसने कर दिया या नहीं। रेंट स्टार्ट है, कब से शुरू हो रहा है किराया। रेंट फिनिश है, कब तक उसको लीज़, ये कब तक है, 6 महीने के लिए है, 4 महीने के लिए है, 1 साल के लिए है। और ड्यूरेशन वही आपका डिफरेंस निकालेगा कि इन टर्म्स ऑफ मंथ्स। अब कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट में जो दूसरी फाइल है हमारे पास वो प्रॉपर्टी फॉर रेंट की है। उसमें हमारे पास प्रॉपर्टी नंबर है, स्ट्रीट है, सिटी है, पोस्ट कोड है, टाइप है, रूम्स हैं, रेंट है।
अब प्रॉपर्टी फॉर रेंट अगर देखें तो सेल्स डिपार्टमेंट में भी तकरीबन यही था और इसमें भी यही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें फ़र्क है। मैं आपको पिछली स्लाइड पे लेके जाता हूँ तो आप इस फ़र्क को देखें कि इस फाइल के अंदर क्या चीज़ हम नहीं ले रहे जो कि सेल्स डिपार्टमेंट में थी। तो इसमें प्रॉपर्टी फॉर रेंट में अगर देखें तो हमारे पास टाइप, रूम्स, रेंट और ओनर नंबर, और अगर उस पे जाके गौर करें तो उसमें हमारे पास टाइप है, रूम्स भी हैं, रेंट भी है, ओनर नंबर इसमें शामिल नहीं है क्योंकि ओनर हम यहाँ पे नहीं रख रहे, ठीक है, क्योंकि हम तो लीज कर रहे हैं, तो लीज में तो कंपनी और जो क्लाइंट का मामला है, और दूसरी बात है इसमें जो है उसकी प्रेफरेंस जो है वो हम नहीं ले रहे। तीसरा जो हमारा फाइल है वो है क्लाइंट की, क्लाइंट नंबर है पहली हमारी जो इसका एट्रीब्यूट है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, टेलीफोन नंबर है, प्रेफरेंस टाइप है और मैक्सिमम रेंट है जो कि हमने इसमें शामिल किया है। तो अब ये भी देखें तो ये एक तरह से ये डुप्लीकेट हो रहे हैं ये दोनों टेबल्स, प्रॉपर्टी फॉर रेंट और क्लाइंट। इसका भी डाटा इसी तरह होगा, ये सारी चीज़ होगी, लेकिन अगर प्रॉपर्टी फॉर रेंट और क्लाइंट तो तकरीबन दोनों एक ही तरह से हैं, लेकिन जो लीज़ है वो देखें तो लीज़ नंबर जैसे एक अगर हम एग्ज़ाम्पल लें तो वो 10024 है लीज़ नंबर, कौन सी प्रॉपर्टी के लिए है, PA14 के लिए है। क्लाइंट कौन सा है जिसने इस प्रॉपर्टी को रेंट किया है, वो CR62 है। रेंट उसका कितना फिक्स हुआ है, 650 है, और रेंट स्टार्ट कब से हो रहा है, 1 जून 2005 से स्टार्ट हो रहा है। रेंट फिनिश कब हो रहा है, मींस कि ये लीज़ एग्रीमेंट कब तक है, 31 मई 2006 तक है, और ये तकरीबन जो है आपके 12 महीने बनते हैं। इसी तरह ये मेरा क्लाइंट्स का टेबल है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इस फाइल बेस्ड सिस्टम्स में या जो है आपका मैनुअल सिस्टम है इसके अंदर हमारे पास डाटा डुप्लीकेट हो रहा है, यही वाली इन्फॉर्मेशन हमारे पास उधर भी थी यहाँ पे, और दोबारा जो है ये यहाँ पे भी आ गई। अब फाइल बेस्ड प्रोसेसिंग को समझने के लिए अगर आप देखें तो ये एक छोटी सी जो डायग्राम है ये आपको बड़े क्लियरली बता देगी कि इसमें हमारे पास कोई भी एक जो हमारा सेल्स डिपार्टमेंट का बंदा होगा, ई विल बी यूजिंग सम काइंड ऑफ सेल्स एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, और सेल्स एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर जो है वो बेसिकली एक चीज़ जो पहले मैंने जिक्र किया था कि जो फाइल बेस्ड सिस्टम्स की ख़ास बात ये है कि उसमें डाटा की डेफिनेशन प्लस जो उसका जो फाइल हैंडलिंग रूटीन्स हैं वो सारी उसी के अंदर होती हैं, सारा कुछ उसी के अंदर होता है, डाटा भी और उस डाटा को कैसे एक्सेस करना है, उसको ऑर्गेनाइज करना है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर होती हैं। तो अगर आप देखें तो जो सेल्स का कोई भी एम्प्लॉय है वो सेल्स एप्लीकेशन प्रोग्राम्स को यूज़ करते हुए वो जो सेल्स की फाइल को एक्सेस करेगा, और जो कॉन्ट्रैक्ट्स डिपार्टमेंट का बंदा है वो कॉन्ट्रैक्ट के एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, और हम जैसे हमने कहा कि बेसिकली एक डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच उन्होंने यूज़ की हुई है, हर एक डिपार्टमेंट ने अपने लिए एक डिफरेंट एप्लीकेशन प्रोग्राम्स डेवलप किए हुए हैं, तो वो बेसिकली अपने प्रोग्राम्स को इस्तेमाल करते हुए इसमें से अपनी जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो एक्सट्रैक्ट करेंगे, कोई इंफॉर्मेशन एंटर करना चाहें वो करेंगे। अभी हम बात करना चाहेंगे कि फाइल बेस्ड सिस्टम्स गो के जो मैनुअल फाइलिंग सिस्टम है उसके मुकाबले में तो ये बड़ा एफिशिएंट वे था कि जी हमें अब कंप्यूटराइज्ड हमारे पास रिकॉर्ड्स आ गए हैं और हम जस्ट डाटा एंटर कर देते हैं और उसके बाद हम कोई रिपोर्ट जनरेट करवाना चाहें तो हमें बड़ी आसानी से वो रिपोर्ट मिल जाती है, लेकिन स्टिल उसमें बहुत सारी लिमिटेशंस हैं। तो हम उन लिमिटेशंस को डिस्कस करेंगे कि फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर किस किस्म की लिमिटेशंस हैं। तो अगर हम पहली लिमिटेशन की बात करें तो जो पहली लिमिटेशन है दैट इज़ सेपरेशन एंड आइसोलेशन ऑफ डाटा। अब
एक चीज जैसे मैंने पहले भी बताई कि हर जो प्रोग्राम है वो अपना डाटा मेंटेन करेगा, तो बाज़ वक़्त ये होता है कि जो इन्फॉर्मेशन एक ही उसमें है वो दूसरे के पास भी है, ठीक है, तो डाटा दोनों का अपना अपना है लेकिन वो एक जैसी इन्फॉर्मेशन है। तो अब अगर आप कुछ क्रॉस रेफरेंस किस्म की इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, जैसे सपोज के आप कहते हो जी के एक मुझे लिस्ट दो हाउसेज की दैट मैच द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द क्लाइंट्स, तो हम ये इन्फॉर्मेशन तो हमें इस तरह नहीं मिल सकती इसके थ्रू, क्योंकि सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर क्लाइंट की प्रेफरेंसेस हैं, ठीक है, और जो आपका कॉन्ट्रैक्ट वाला डिपार्टमेंट है उसके अंदर जो है आपकी जो है बाकी डिटेल्स हैं एग्रीमेंट के हवाले से हैं। तो जब आपने मल्टीपल फाइल्स में से या मुख्तलिफ फाइल्स में से डाटा लेके आना है तो फिर जो है ये थोड़ा सा मसला है। इसी तरह एक और जो चीज़ आप देखते हैं इसमें वो है डुप्लीकेशन ऑफ डाटा की, कि जी आपका जो इसमें डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच है कि सेल्स ने अपना वो डाटा रखा हुआ है और जो है कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट ने अपना रखा हुआ है। तो आपने ये भी देखा कि प्रॉपर्टी फॉर रेंट और क्लाइंट सेल्स डिपार्टमेंट के में भी यूज़ हो रहा है, और प्रॉपर्टी फॉर रेंट और क्लाइंट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट भी इस्तेमाल कर रहा है। तो अब इससे होता क्या है कि बेसिकली आपकी स्पेस वेस्ट होती है, ठीक है, और जो है हो सकता है बाज़ औक़ात के वो एक ही डाटा हो लेकिन वो डिफरेंट फॉर्मेट्स में हो, क्योंकि वो दोनों उसको अपने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये एक और चीज़ जो आप फाइल बेस्ड सिस्टम्स में देखते हैं कि वहाँ पे डाटा डुप्लीकेट बहुत ज़्यादा होता है। इसके अलावा डाटा डिपेंडेंस जो है वो आपकी एक बड़ी इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है फाइल बेस्ड सिस्टम के हवाले से, जो कि बड़ी क्रूशल इस सेंस में है कि ये एक अच्छी चीज़ नहीं है। अगर हम देखें कि मसलन फ़र्ज़ करें कि जी डाटा डिपेंडेंस की एग्जांपल ऐसे रखते हैं कि मसलन फ़र्ज़ करें हमने हमने जैसे कहा कि हमारा जो डाटा का स्ट्रक्चर है वो भी उसी एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर है, और कैसे उसकी बाकी सारी रूटीन्स हैं वो भी सारे उसी के अंदर है। तो अब फ़र्ज़ करें हमने एड्रेस को फ़र्ज़ करें कि वो पहले 20 करेक्टर्स का था तो हमने उसको 21 करना है, तो अब हमें बहुत सारा जो है वो उसमें चेंजेस करने पड़ेंगे कि हमें पहले एक टेम्प्रेरी फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी जो और उसका साइज़ जो है वो एड्रेस का मुझे उसमें बढ़ाना पड़ेगा, और उसके बाद वो जो पुरानी वाली फाइल है उसको रीड करना पड़ेगा रिकॉर्ड बाय रिकॉर्ड, और उसके बाद जो है जितने भी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स में वो फाइल यूज़ हो रही थी उन सारी फाइल्स को भी या उन सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स को भी मुझे मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो बज़ाहिर ये एक सिर्फ एड्रेस की फील्ड को 20 से 21 करना इस तरह तो बहुत आसान लग रहा है, लेकिन फाइल बेस्ड सिस्टम्स के अंदर ये बहुत ही मुश्किल काम होता है। क्यों? क्योंकि डाटा की डेफिनेशन प्लस डाटा वो दोनों जो है वो उसी एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर होते हैं, जो कि वो उसके एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट कर देते हैं, और ये चीज़ काफ़ी मुश्किल हो जाती है। इसी तरह जो अगली लिमिटेशन है वो है इनकम्पेटिबल फाइल फॉर्मेट्स। मिसाल के तौर पे फ़र्ज़ करें कि अगर जो सेल्स डिपार्टमेंट है उन्होंने अपना प्रोग्राम को बोल में डेवलप किया, और अगर जो आपका कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने मे बी कुछ जावा या सी में प्रोग्राम डेवलप किया, तो अब जो उनके फाइल फॉर्मेट्स होंगे वो डिफरेंट होंगे। तो इस हवाले से अगर आप कोई ऐसी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं जो कि बेसिकली उन दोनों डिपार्टमेंट्स में से आ रही है, तो फिर ये जो कंपैटिबिलिटी का इशू आएगा, क्योंकि जो सी की जो फाइल्स हैं या जो वो जो डाटा है वो और तरह से ऑर्गेनाइज किया गया होगा, और जो जावा है वो या कोबोल है वो उसको दूसरे तरीके से कर रही होगी। इसके अलावा जो हमारी एक और लिमिटेशन है वो है फिक्स्ड क्यूरीज और प्रोलिफरेशन ऑफ एप्लीकेशन प्रोग्राम्स। अब जब भी कोई फाइल बेस सिस्टम के तहत एप्लीकेशन प्रोग्राम डेवलप किए जाते हैं तो पहले से एंटिसिपेट किया जाता है जी कि ये हम रिपोर्ट्स जनरेट करेंगे या ये सिस्टम से क्यूरीज करेंगे। तो ये एक तरह से आपका फिक्स्ड
इसमें क्यूरीज हो जाती हैं जो कि हम आगे देखेंगे कि हम रन टाइम पे एक एडहॉक क्यूरी हम अगर लगाना चाहते हैं कि हमें कोई इस किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए जो ऑलरेडी हमारे पास नहीं है, तो फिर वो जो है हमारे पास ऑप्शन उसकी अवेलेबल नहीं होती। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि ये जो फाइल बेस्ड जो आपके प्रोग्राम्स होते हैं ये किस तरह काम करते हैं कि आपके एक डिपार्टमेंट होगा एक डाटा प्रोसेसिंग का जो लोग इन एप्लीकेशंस को डेवलप कर रहे होंगे, तो जब आपकी इस किस्म की सिचुएशन आती है कि आपको एडहॉक क्यूरीज की भी ज़रूरत पड़ती है तो फिर उनके ऊपर बर्डन आता है तो वो फिर जल्दी जल्दी जब काम करने की कोशिश करते हैं तो फिर उसमें ये होता है कि बाज़ औक़ात वो जो एप्लीकेशन प्रोग्राम डेवलप होते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते, उनमें बहुत सारे इश्यूज आते हैं। तो ये भी एक और जो है वो जो इशू है। और इसी तरह कोई भी किसी किस्म का एक आपकी रिक्वायरमेंट्स थोड़ी चेंज होती हैं आपकी एप्लीकेशन प्रोग्राम की तो यू नीड टू मॉडिफाई द होल प्रोग्राम, जो कि फिर अगेन बड़ा टाइम कंज्यूमिंग काम है और इसमें एफर्ट चाहिए, तो ये भी एक इशू है। अच्छा, अब हमने ये सारे इश्यूज़ को तो डिस्कस कर लिया कि जी हमारे फाइल बेस सिस्टम के अंदर ये इशू आ रहे हैं, तो अब डेफिनेटली देर वाज अ नीड कि जी देर शुड बी समथिंग दैट शुड बी यूज्ड इंस्टेड ऑफ फाइल बेस सिस्टम। तो फिर क्या हुआ कि जी हमारी डाटा बेस अप्रोच का अगर हम देखें कि डाटा बेस जो अप्रोच मार्ज़े वजूद में आई है वो इन्हीं लिमिटेशंस के बायस आई है। तो अब अगर हम इसको देखें तो दो मेजर फैक्टर्स थे जिनकी वजह से हम देखते हैं कि जी हमारा जो है वो ये डेटाबेस अप्रोच जो है वो मार्ज़े वजूद में आई है। तो पहला फैक्टर है डेफिनेशन ऑफ व्हाट वाज एम्बेडेड इन एप्लीकेशन प्रोग्राम्स रादर देन बीइंग स्टोर्ड सेपरेटली एंड इंडिपेंडेंटली। जी हम अगर ये कर लें कि हम जो है एप्लीकेशंस को अलग स्टोर कर लें और जो डाटा है उसको अलग स्टोर कर लें तो हमारी एक तरह से वो फिर मसाइल इस किस्म के बहुत कम हो सकते हैं। नो कंट्रोल ओवर एक्सेस एंड मैनिपुलेशन ऑफ डाटा बियॉन्ड दैट इम्पोज्ड बाय द एप्लीकेशन प्रोग्राम्स। ठीक है जी, तो ये भी हमारा एक दूसरा मेजर इशू है। तो अगर इन दोनों इश्यूज़ को देखा जाए तो जो सबसे बेहतरीन अप्रोच जो फिर हमें मिली वो मिली है हमें डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पहले हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं डेटाबेस की। डेटाबेस क्या है इसकी अगर डेफिनेशन की बात करें तो मैं डेफिनेशन पहले आपको बता देता हूँ। इट्स शेयर्ड कलेक्शन ऑफ लॉजिकली रिलेटेड डाटा एंड डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस डाटा डिज़ाइन टू मीट द इंफॉर्मेशन नीड्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। तो ये इसकी एक फॉर्मल सी डेफिनेशन है जो आपको बहुत सारे बुक्स में मिलेगी कि जितना भी लॉजिकली रिलेटेड डाटा है प्लस उसकी डेफिनेशन है वो सारी अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए मेंटेन कर लें तो ये आपका डेटाबेस होता है। इसी तरह एक दो बहुत सारी टर्म्स और भी आप इस कोर्स में सीखेंगे तो ये आपको कुछ टेक्निकल टर्म्स का पता होना चाहिए, जैसे सिस्टम कैटलॉग है या मेटा डाटा है या डाटा डिक्शनरी है। बेसिकली ये डाटा की डेफिनेशन होती है, डाटा इट्सेल्फ नहीं होता। तो हम जो कि बार बार बात कर रहे हैं कि फाइल बेस्ड सिस्टम में क्या इशू था कि फाइल बेस्ड सिस्टम्स में डाटा और डाटा डेफिनेशंस इन दोनों को इकट्ठा रखा जाता था, लेकिन हम जो डेटाबेस अप्रोच है वो यही कह रही है कि जी डाटा को अलग रखा जाए और जो डाटा की डेफिनेशंस हैं उसको अलग रखा जाए। तो ये जो टर्म्स हैं सिस्टम कैटलॉग मेटा डाटा या डाटा डिक्शनरी ये सारी चीज़ें वो इसी से मुतालिक हैं। अब जो हमारा डाटा होता है वो डाटा बेसिकली क्या होता है, डाटा हम देखें कि हम डाटा किसके बारे में बेसिकली कैप्चर करते हैं। डाटा हमारा कोई भी रियल वर्ल्ड एंटिटी जो है उसके बारे में कैप्चर करते हैं। मिसाल के तौर पे देखें हम रियल वर्ल्ड एंटिटी की बात करें तो एंटिटी कुड बी डिफाइंड एज एनीथिंग सच एज पर्सन प्लेस और एनी इवेंट विच हैज़ सर्टन एट्रीब्यूट्स। तो मसलन मैं आपको एक सादा सी एग्जांपल देता हूँ एंटिटी की, जैसे आप लोग स्टूडेंट एक एंटिटी हो। स्टूडेंट एंटिटी के बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हैं जिनको हम अपने पास कैप्चर करने में इंटरेस्टेड हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे स्टूडेंट अगर है तो उसका डेफिनेटली एक एट्रीब्यूट होगा रजिस्ट्रेशन नंबर, उसका नेम होगा,
नेम को फर्दर हम सब डिवाइड कर सकते हैं कि फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, आपके एड्रेस में हम इंटरेस्टेड हो सकते हैं, टेलीफोन नंबर, आपके ईमेल एड्रेस, आपकी बहुत सारी और जो भी रिक्वायर्ड हमारे पास एट्रीब्यूट्स जो हम अपने पास कैप्चर करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो लॉजिकली रिलेटेड डाटा से मुराद यही होती है कि आप उन एंटिटीज़ के बारे में, उन एंटिटीज़ के एट्रीब्यूट्स के बारे में और द रिलेशनशिप बिटवीन दोज एंटिटीज़, ये सारी चीज़ें जो है हम एक जगह पे स्टोर करते हैं। तो हम इन सारी चीज़ों को आगे भी जाके इनके ऊपर बात करेंगे। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसको अगर हम डिफाइन करें तो ये जो है इट्स अ सॉफ्टवेयर सिस्टम दैट इनेबल्स यूजर्स टू डिफाइन, क्रिएट, मेंटेन एंड कंट्रोल एक्सेस टू द डेटाबेस। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इट्स अ सॉफ्टवेयर और इट्स अ स्पेशल काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर दैट इज बेसिकली यूज्ड टू हैंडल ऑल द टास्क रिगार्डिंग डेटाबेस। तो हम देखेंगे कि उसके डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के क्या क्या फंक्शंस होते हैं, लेकिन अगर हम देखें तो राइट फ्रॉम क्रिएटिंग द डेटाबेस और उस डाटा को एक्सेस करना, डेटाबेस को एक्सेस करना और उसके ऊपर किसी किस्म की मैनिपुलेशन करना, इसके अलावा बहुत सारी एडिशनल यूटिलिटीज़ भी जो है वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की हो सकती हैं, हम आगे जाके इसको भी कवर करेंगे। इसी तरह एक जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स भी होते हैं दैट इंटरेक्ट विद दी बेसिकली डेटाबेस, लेकिन वो डेटाबेस के साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करते। तो मसलन बहुत सारे हमारे जो ऐसे यूज़र्स होते हैं जिनको बहुत सारे टेक्निकल डिटेल्स का नहीं पता, तो इफ़ दे वांट टू इंटरेक्ट विद द डेटाबेस तो वी डिज़ाइन एप्लीकेशन प्रोग्राम्स फॉर दोज यूज़र्स और उन वो जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं वो फिर डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करते हैं, जैसे हमने पहले बहुत सारे एग्जांपल्स दी, और उसमें फिर वो डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करेंगे, वो DBMS के थ्रू ही इंटरेक्ट करेंगे। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जैसे कि मैंने बताया कि इट्स अ सॉफ्टवेयर, तो अब जितनी भी आपकी कम्युनिकेशन होती है आपके एप्लीकेशन प्रोग्राम्स की डेटाबेस के साथ, वो जो है वो इस DBMS के थ्रू होती है। तो अगर आप इस डायग्राम को गौर से देखें तो एक तो ये चीज़ हो गई कि अब हमने, पहली बात है डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच से हम सेंट्रलाइज्ड अप्रोच पे आ गए, मींस के अब हम अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए कोई डाटा नहीं रख रहे, अब हम एज अ होल हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो हमारी कंपनी है, हम उसके लिए देख रहे हैं कि उसको किस किस्म के डाटा की रिक्वायरमेंट है, ताकि उसके तमाम यूज़र्स को की इंफॉर्मेशन को बेसिकली जो है वो जो भी वो रिक्वेस्ट करते हैं उसको फुलफिल करने के लिए हमें क्या क्या डाटा चाहिए होगा, तो वो सारा डाटा एज अ होल हम ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से देखते हैं। तो इसमें अगर आप देखें स्लाइड पे, तो आपको इसमें सिर्फ 4 टेबल नज़र आ रहे हैं और 2 जो डुप्लीकेट हो रहे थे वो हमने यहाँ पर कम कर दिए हैं, ठीक है। तो अब इसमें आपके सिर्फ प्रॉपर्टी फॉर रेंट है, ठीक है, और इसके अंदर तमाम, जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि इसमें प्रॉपर्टी के हवाले से तमाम डिटेल्स हैं, अब मैं उसकी तफसील में दोबारा नहीं जाऊंगा। प्राइवेट ओनर है, इसमें जो ओनर्स के मुतालिक सारी डिटेल है, इसके अलावा हमारे पास क्लाइंट की तमाम डिटेल्स जो हैं वो क्लाइंट के टेबल में आ गई हैं। इसके बाद जो आखिरी हमारा जो टेबल है या फाइल है वो हमारी लीज़ की है, जिसमें हमारे तमाम जो लीज़ से मुतालिक तफसीलात हैं वो सारी के सारी इसके अंदर आ गए हैं। तो अब जो है इसमें आप देखें कि आपके जो भी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं वो DBMS के थ्रू जो है वो इस डाटा को एक्सेस करते हैं, और जो डेटाबेस है दैट इज़ वो सेपरेटली वो आपका एक जगह पे डाटा प्लस जो आपकी डेफिनेशंस है उसको स्टोर कर रहा है, और अब जितनी भी इंफॉर्मेशन एक्सेस होती है वो आपके DBMS के थ्रू होती है। डेटाबेस अप्रोच की अगर बात करें तो उसमें हमारे पास अब दो
जब हम बात करते हैं कि हमारी सारी एक्सेस जो होगी वो DBMS के थ्रू होगी, तो वो DBMS हमें किस तरह जो है वो फैसिलिटेट करता है मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशंस के लिए, तो उसके लिए हमारे पास मुख्तलिफ किस्म की लैंग्वेजेस हैं। जैसे अगर हम देखें तो हमारे पास डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज है। डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज जितना भी डाटा हमने डिफाइन करना है कि मसलन जैसे हमने एंटिटीज़ की बात की थी थोड़ी देर पहले, तो एंटिटीज़ की डेफिनेशन के जी मसलन जैसे मैंने कहा जी एक स्टूडेंट एंटिटी होगी, राइट, और स्टूडेंट एंटिटी होगी उसके ये एट्रीब्यूट्स होंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर एट्रीब्यूट होगा, उसका नेम होगा, उसका एड्रेस होगा, टेलीफोन नंबर होगा, तो ये सारी चीज़ें हम किसके थ्रू कर सकते हैं डिफाइन, ये हम DDL को यूज़ करेंगे, डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज को यूज़ करेंगे। तो डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज परमिट्स बेसिकली स्पेसिफिकेशन ऑफ डाटा टाइप्स स्ट्रक्चर्स एंड एनी डाटा कॉन्स्ट्रेंट्स। तो इन सारी चीज़ों को आगे जाके भी मैं रिपीट करूँगा, लेकिन फ़िलहाल आप इतना समझ लें कि कोई भी एंटिटी हमने डिफाइन करनी है तो वो हम डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज के थ्रू करेंगे। तो मसलन फ़र्ज़ करें जैसे क्लाइंट की एंटिटी है, तो हम बताएंगे कि जी एक एंटिटी होगी, उसका नाम क्लाइंट होगा, उसके ये एट्रीब्यूट्स होंगे, और हर एट्रीब्यूट जैसे क्लाइंट नंबर है तो हम अगर कहते हैं जी कि ये एक नंबर होगा या अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू होगी तो हम बता सकते हैं कि ये एक करेक्टर होगा। अगर जैसे रेंट है तो हम कहेंगे ये एक इंटीजर होगा, और इसी तरह हम कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स भी उनके ऊपर लगा सकते हैं, चेक्स लगा सकते हैं कि जैसे मसलन हम कहते हैं जी कि जो रेंट है वो मैक्सिमम वैल्यू रेंट की हम कहते हैं जी कि 10,000 से ज़्यादा नहीं होगी, या मिनिमम वैल्यू इतनी होगी। जो मसलन फ़र्ज़ करें जो स्टूडेंट की एंटिटी है और एक मार्क्स हम देते हैं आपको, तो मार्क्स हमें पता है जी कि मार्क्स हमेशा 1 और 100 के, अगर 100 हम टोटल कंसिडर करें तो 100 और 1 के दरमियान ही कोई वैल्यू मार्क्स की आ सकती है, ना इससे ऊपर आ सकती है ना इससे जो है वो कम आ सकती है, नेगेटिव में आ सकती है। तो इस किस्म के चेक भी हम उनके ऊपर लगा सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा इम्पॉर्टेंट टास्क है, ये हमने डाटा के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशंस परफॉर्म करने होते हैं, जैसे नया डाटा हमने इंसर्ट करना है, या ऑलरेडी जो डाटा पड़ा है वो अपडेट करना है, या एक ऑलरेडी हमारे पास डाटा है, एक रिकॉर्ड है तो उसको हमने डिलीट करना है, या हमने कोई डाटा रिट्रीव करना है। तो इस किस्म की हमारी सिचुएशन के लिए भी हमें जो है वो DBMS फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, और वो फैसिलिटी किसके थ्रू प्रोवाइड करता है, वो हमें DML के थ्रू प्रोवाइड करता है, डाटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज के थ्रू करता है। डेटाबेस अप्रोच में एक और चीज़ देखें तो वो इम्पॉर्टेंट जो है वो ये है कि ये कंट्रोल्ड एक्सेस देता है, ये नहीं कि हर बंदा, आप देखें कि जो सेल्स डिपार्टमेंट का डाटा भी सारा वही डेटाबेस तो एक ही है, इसी तरह कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट के लिए भी डेटाबेस एक है, लेकिन अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो सेल्स वालों की चीज़ें हैं वो कॉन्ट्रैक्ट वालों को अगर नहीं चाहिए तो वो उसको भी देख लें, या कॉन्ट्रैक्ट वाले हैं तो वो सेल्स वाले की चीज़ों को भी देख लें, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम उनको शेयर करा सकते हैं। लेकिन डेटाबेस की खास ये बात होती है कि ये सिर्फ उन्हीं लोगों को एक्सेस देता है जो ऑथराइज्ड लोग होते हैं। तो इसमें बहुत सारी कंट्रोल्ड एक्सेस के हवाले से अगर हम बात करें तो एक हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, सिक्योरिटी could be implemented with the help of username passwords, हम users create कर सकते हैं और हम कहते हैं कि जी ये वाला user जो है वो access कर पाएगा और ये वाला नहीं कर पाएगा। इसी तरह हम देखेंगे कि हम access rights define कर सकते हैं कि हर user को जो है वो क्या क्या करने की इजाज़त है किसी एक particular जो है वो file के ऊपर या table के ऊपर। जैसे कुछ users को सारी information हम show करवाएंगे, कुछ को सारी information show भी नहीं करवाएंगे, कुछ users हैं वो नया data insert कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, किसको डिलीट की ऑप्शन देनी है, किसको डिलीट की ऑप्शन नहीं देनी। लेकिन ये सारी चीज़ें हम आगे अगले लेक्चर्स में भी इनको बहुत तफसील से देखेंगे, तो इसलिए मैं फ़िलहाल इस पे ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा। इसके अलावा इंटीग्रिटी सिस्टम है जी, इंटीग्रिटी से मुराद ये होती है कि आपका डाटा कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट। अब कंसिस्टेंसी हमें वैसे ही अचीव हो जाएगी क्योंकि हमारी डाटा डुप्लीकेशन बहुत कम हो गई है, ठीक है। अब हम बात करेंगे थोड़ी सी जब हम आगे जाते हैं कि जी हमारे डेटाबेस अप्रोच को जब हमने यूज़ किया तो हमें फ़ायदा क्या क्या हुआ, तो उसमें हम देखेंगे हमारी डुप्लीकेशन कम होगी, और डुप्लीकेशन जब कम हुई
तो फिर हमारे जो डाटा की कंसिस्टेंसी है वो इंक्रीज कर गई, और इसी तरह हमने कोई कंस्ट्रेंट्स लगाए तो उसके थ्रू हमें डाटा की जो वो वैलिडेशन है उसमें भी हमारी हमें मदद मिलेगी, हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। इसी तरह कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम जो है वो भी जो है हमें ये प्रोवाइड करता है। DBMS कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम से मुराद ये होती है कि जब मल्टीपल यूज़र एक सेम इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं, तो हम देखेंगे कि वो किस तरह फिर DBMS उन्हें उन्हें अलाउ करता है। ठीक है, इसी तरह रिकवरी कंट्रोल सिस्टम है कि जी अगर आपका फ़र्ज़ करें कोई डेटाबेस क्रैश कर जाता है, कोई हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर फेलियर आ जाता है, तो फिर उसके बाद कैसे उससे रिकवर करना है। और फाइनली जो है एक यूज़र एक्सेसिबल कैटलॉग, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया कि आपकी तमाम जो डेटा की डेफिनेशंस हैं, डेफिनेशन के ऊपर बार बार आपने इस चीज़ के दरमियान हमेशा फ़र्क रखना है कि डेटा इज़ डिफरेंट फ्रॉम डेटा डेफिनेशंस। डेफिनेशन ये है कि कौन सा टेबल होगा, जैसे स्टूडेंट का टेबल, ठीक है, उसके क्या क्या एट्रीब्यूट्स होंगे, उन एट्रीब्यूट्स की क्या क्या डेटा टाइप्स होंगी, उनके ऊपर कंस्ट्रेंट्स किस किस्म के होंगे, लेकिन जो उनके अंदर एक्चुअल डेटा है, जैसे फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट एक्स वाई जेड है, उसका ये रजिस्ट्रेशन नंबर है, ये उसका एड्रेस है, ये टेलीफोन नंबर है, ये डेटा है, और डेटा डेफिनेशन जैसे मैंने पहले बताया आपको। इसी तरह एक बहुत इम्पॉर्टेंट फीचर हमारी डेटाबेस अप्रोच का वो व्यूज़ हैं। व्यूज़ जो हैं ये भी हमें बहुत हेल्प करते हैं, बड़ा क्रिटिकल आपका जो है ये फीचर है DBMS का या डेटाबेस अप्रोच का। बेसिकली व्यूज़ बेसिकली शो ओनली द कंटेंट्स दैट बेसिकली आर रिक्वायर्ड बाय अ पर्टिकुलर यूज़र, के जिस यूज़र को जो चीज़ दिखानी चाहिए वो वही चीज़ दिखाएंगे, उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ नहीं दिखाएंगे। और इसके अलावा एक और टर्म यूज़ की जाती है, द प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट प्रिविलेज, मींस के उसको सिर्फ उतना ही इंफॉर्मेशन दो जितनी उसको अपनी जॉब परफॉर्म करने के लिए चाहिए। तो ये बेसिकली हम व्यूज़ के थ्रू अचीव करेंगे। तो बेसिकली व्यूज़ अलाउज़ ईच यूज़र टू हैव हिज़ और हर ओन व्यू ऑफ़ द डेटाबेस। मसलन अगर कोई हमारे हमारे पास एक पर्सनल की डेटाबेस है और उसमें मसलन हमारे पास तमाम उनकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, प्लस उनकी सैलरी की भी डिटेल्स हैं, तो अब मैनेजर्स को तो हम जो है वो सैलरी शायद जो उस ब्रांच का या उस ऑर्गेनाइजेशन का मैनेजर है वो उसको हम अलाउ करें कि वो तो जो है वो जो है सैलरी देख सकता है, लेकिन जो उसके कोलीग्स हैं मे बी उनको हम अलाउ ना करें कि वो सैलरी देखे, तो हम उनके लिए फिर डिफरेंट किस्म के व्यूज़ क्रिएट करेंगे और उसके थ्रू वो जो है वो इन्फॉर्मेशन एक्सेस करेंगे। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ के अ व्यू इज़ इसेंशियली सबसेट ऑफ द डेटाबेस, कि ये नहीं है कि व्यू बेसिकली जो एक्चुअल डेटाबेस है, मसलन फर्ज करें कि एक जो हमारा टेबल है उसके अंदर 5 एट्रीब्यूट्स हैं, उसमें नेम भी है, उसमें एड्रेस भी है, टेलीफोन नंबर भी है, सैलरी भी है, फ़र्ज़ करें एक पर्सन का हमारे पास टेबल है, तो उसमें अगर ये एट्रीब्यूट्स हैं तो हम ऐसा कर सकते हैं कि हम एक पर्टिकुलर लोगों के लिए, एक यूज़र के ग्रुप के लिए हम एक व्यू बना लें जिसमें सिर्फ उसका नेम, उसका एड्रेस और टेलीफोन नंबर शो करें, उसकी सैलरी की डिटेल्स हम शो ना करें। लेकिन एक मैनेजर के लिए हम व्यू क्रिएट कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे कि हम बेसिकली जो है वो हो सकता है उसको वो फील्ड्स भी दिखा दें जैसे सैलरी है या उसकी कोई और ऐसी फील्ड्स हैं जो उसको पता होनी चाहिए, तो वो हम उसके साथ शेयर कर सकते हैं। तो व्यू हमेशा जो है इट इज़ ऑलवेज अ सबसेट ऑफ द डेटाबेस, ये नहीं है कि ये कोई और कहीं से नहीं आता, बेसिकली उसी डेटाबेस का कुछ जो है वो मिनिमाइज्ड पोर्शन होता है जो हम व्यू में यूज़ करते हैं। व्यूज़ के बेनिफिट की बात करें तो व्यूज़ के जो बेनिफिट हैं, सबसे पहला बेनिफिट के जो है इट रिड्यूसेस कम्प्लेक्सिटी इन द सेंस कि जी आपका जो व्यू है, अब डेटाबेस तो बहुत बड़ा है, तो अब हम आपको जस्ट वही इंफॉर्मेशन देना चाह रहे हैं जो आपसे रेलेवेंट है, जो आपको अपने जॉब परफॉर्म करने के लिए रिक्वायर्ड है, तो हम क्या करेंगे कि वो कम्प्लेक्सिटी को बेसिकली रिड्यूस कर देगा कि आपको सारी डेटाबेस नहीं दिखाएगा, आपको सिर्फ वही चीज़ें दिखाएगा जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं या जो आप
आपको अपना काम करने के लिए चाहिए बीइंग अ यूजर. इसी तरह जो व्यूज हैं प्रोवाइड अ लेवल ऑफ सिक्योरिटी डेफिनेटली कि जी आप एक्चुअल जो फाइल है एक्चुअल डेटाबेस का यूजर को नहीं पता, वो तो उस व्यू को एक्सेस कर रहा है और वो यही समझ रहा है कि शायद जो ये डेटाबेस है वो यही इतनी है. हालांकि ऐसा नहीं है कि डेटाबेस तो निस्बतन बड़ी थी या एक टेबल जो था वो निस्बतन उसमें ज़्यादा एट्रीब्यूट थे, लेकिन उस पर्टिकुलर यूज़र के लिए हमने वो व्यू बनाया तो उसको हम सिर्फ एक लिमिटेड मैनर में जो कि उसको चाहिए सिर्फ वही इंफॉर्मेशन दे रहे हैं. इसके अलावा जो तीसरा पॉइंट है बेनिफिट के हवाले से बात की जाए तो इट प्रोवाइड अ मैकेनिज्म टू कस्टमाइज द अपीयरेंस ऑफ द डेटाबेस. कि मिसाल के तौर पे फ़र्ज़ करें कि अगर जैसे अगर आपके कोई एक टेबल है जिसमें आपकी फील्ड का नाम, जैसे अगर हम उस प्रॉपर्टी फॉर रेंट में देखें तो उसमें उसका रेंट का जो वो टर्म यूज़ की गई है, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हम एक यूज़र के लिए व्यू क्रिएट करें और उसमें उसको रेंट के बजाय मंथली रेंट कह दें तो वो हम मंथली रेंट भी उसको कह सकते हैं. लेकिन मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि कुछ चीज़ें शायद अभी थ्योरेटिकली आपको समझ ना आ रही हों, लेकिन जब हम इसको प्रैक्टिकली भी चीज़ें आगे जाके करेंगे तो ये बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएंगी. व्यूज़ के हवाले से अगर आखिरी जो बात हम करें, दे प्रेजेंट अ कंसिस्टेंट अनचेंजिंग पिक्चर ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ द डेटाबेस इवन इफ द अंडरलाइंग डेटाबेस इज चेंज. इससे क्या मुराद है, इसको समझने के लिए हम फिर एक एग्जांपल का सहारा ले लेते हैं. कि मिसाल के तौर पे हम प्रॉपर्टी फॉर रेंट वाले जो टेबल है उसकी एग्जांपल ले लेते हैं और हमने फर्ज करें एक व्यू क्रिएट किया था, उस व्यू के थ्रू हम प्रॉपर्टी फॉर रेंट के अंदर से हम चंद फील्ड्स जो है वो दिखा रहे थे, जैसे प्रॉपर्टी नंबर दिखा रहे थे, हम उसकी स्ट्रीट दिखा रहे थे, सिटी दिखा रहे थे और उसका कोड दिखा रहे थे, जस्ट यही चीज़ें दिखा रहे थे. अब व्यू में सिर्फ यही चार एट्रीब्यूट्स हैं, लेकिन हुआ क्या कि हमने प्रॉपर्टी फॉर रेंट में कोई एक नया एट्रीब्यूट भी ऐड कर दिया तो उससे कोई उस व्यू के ऊपर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उस व्यू में तो उस फील्ड को नहीं दिखाना. लेकिन डेफिनेटली हाँ, अगर हम फ़र्ज़ करें स्ट्रीट उसमें से निकाल दें जो कि हम व्यू में भी दिखा रहे थे तो फिर हमारा जो है व्यू इफेक्ट होगा. लेकिन कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन अगर डेटाबेस में चेंज होती है, एक्चुअल टेबल में चेंज होती है जो कि व्यू से रेलिवेंट नहीं है, तो फिर व्यूज़ आर अनअफेक्टेड बाई बेसिकली दीज चेंजेस. आज का लेक्चर हम यहाँ पे ही ख़त्म करते हैं, लेकिन लेक्चर ख़त्म करने से पहले आज के लेक्चर की समरी हम देख लेते हैं कि आज हमने क्या क्या चीज़ें कवर की. इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस एंड डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, कुछ बुनियादी सी डेफिनेशंस और इसके बारे में कि हम इसमें क्या क्या चीज़ें हैं. फिर हमने फाइल बेस्ड सिस्टम्स को बड़ी तफसील से देखा और उनकी लिमिटेशंस को कि उसमें क्या क्या इशूज़ थे जिसकी वजह से जो है डेटाबेस अप्रोच जो है वो हमारे पास आई. और फाइनली फिर हमने डेटाबेस अप्रोच को थोड़ा सा समझने की कोशिश की कि किस तरह एक डिसेंट्रलाइज्ड कॉन्सेप्ट को जो है वो सेंट्रलाइज्ड में बदल दिया गया और जो है वो डाटा की डुप्लीकेशन को थोड़ा सा कम किया गया और उसके बेनिफिट्स के हवाले से हम आगे वाले लेक्चर्स में बात करेंगे. अस्सलाम वालेकुम.